कहते कहाँ से आए, हमने कि तुम्हें घर बनाई रही है कहाँ से आए, जानते तुम आए हो नहीं थे आए कहाँ रहा था, हमने के घर में रहा था, घर को हमने के जमीन पर तो मालूम ना कौन काम पड़े हैं कहते का जाइए को हार जा तुम जाइए हो नहीं चाहिए हमको एक जगह जा रहे उतना ना रुका नहीं सही है काम करते हो रुका काम पड़े हैं हमने कहा इसे तमाम दुकान लोग पड़े वो नड़ा था जो डालियो अपन का सफांदा पे काले एक तो उधर रिचमन तो फैक्ट्री हमारी को के चलती है एक जरे लाम देख रहा तो लड़का ना था तो ते हम चारों में अरे वाह एक नहीं तो बड़ो लुंडा सुबह नहीं करा हमने के लल्ला कितने में पड़ा था के साथ में हम के अम्ब्रेला माने क्या होता है कि केला हम के बनाना माने क्या होता है कि अंकल जी भूल गए अभी को बप्पा बड़ो हरामी आई तो मोबी आलू ले दुप दुप चला गाड़ी का साइकिल खड़ी कर दो हमें के ठाणी कर दे खजूरिया ठाणी हुआ पर है बांग्लादेशी जहाँ पर रहा के बच्चे से पूछ दिया तुम्हें आता है हमने के खड़खड़िया ना देखा करो हम क्या ऐसे भी फेरी वाले हैं तुम्हारे बाप तक को ट्यूशन पढ़ा देंगे ये मत समझे ना और क्या अपना काम कर रहा है ऐसे भी घूम रहे हैं कई स्पेलिंग बताओ हमारे इलाके हम के UMBRAA हम के इसका आविष्कार किसने किया ये चलाते तो मालूम है जो लाइट जलती है फोन का आविष्कार किसने किया ऊपर पत्ता की नहीं बता सही है कि तुम अच्छा बता दो सर तुम्हें आता है हमके बिल्कुल आता है हमके एडिशन दफा में तभी काज लेट के लाड़ा नहीं करा फोन कर बहुत दन्नाटी की इंग्लिश आती है हमके तुम आचारी वाला समझते हो सब फेरी लगा रहे तो ऐसे है सन्नाटा देखिए विद्या कोई चीज है इतना चोर चोरी कर सकता है कोई नहीं भाई बता सकता है कोई नहीं ये तुम्हारे पास तुम्हारे पास रहेगी जाए कहीं नहीं रही बात बिजनेस की वो आदमी जिसका जैसे रामचरितमानस में एक चौपाई लिखी है उसमें क्या लिखी है कि लखन कहा हंसे अमरे उजाना और सुनहु देव सब धनुष समाना धनुष छोटो हो चाहे बड़ो कहो धनुष ही चाहिए आप दुकानदार हो हम भी जानते लाखों को माल भरा है लेकिन ये भी दुकान है दुकान है भी है हमारा अंबानी के पास ज्यादा पैसा वो बड़ी दुकान चलाते हैं जैसे फैक्ट्री हमारे पास छोरा है हम छोटी दुकान चलाते हैं लेकिन सेठ हैं बताओ 2 घंटा यहाँ बैठे हमसे कोई कहने वाला नहीं किसी के बाप के नौकर नहीं हमें 35 साल फेरी लगाते हो हम बहुत पहले से नहीं जानते 80-90 गाँव फेरी लगाते हैं यहाँ से लगा के रौजा वाणी गाँव चिल्ली नगर गोटिया बिंदापुर बेलपुर बद्दापुर बिठारो चिठारो लोना चेना ररी नगरिया खनौआ संत गुदा बनैया छोटी बुढ़िया बड़ी बुढ़िया गंदरपुर क्रियारो क्रियारी गढ़ी इब्राहिमपुर सजानपुर कोइया तोरे उल्लिया कपेड़ कटैया गुजगांव एक नौरा समरिया गंदार मरिया भी बांध दिया अरे वाह इनकी तो रीत फेमस हर चीज का महत्व होता है खाने में भाटे का मानने में चाटे का तुम्हारी कटाकरी के भैया है का महत्व होता है यहाँ तो आओ अचार ले लो अचार पर भारी छूट 50 का आधा किलो 60 का 1 किलो अच्छा जब मिले थे तब डिब्बा भरे थे अब देखो छूटे हो गया बहुत अच्छे हो गए छूटे हमने खाया मतलब चम्मच निकालना मुश्किल था खाली कर दिया देखो मोटे भी बंद कर दिया 600 पैदा कर चुका 635 जमा निकाल कर एक तो स्कीम इनकी ऐसी है कि आदमी का हार जाता है 1 किलो 50 का आधा किलो 60 का 1 किलो हाँ स्कीम बहुत तगड़ी है माल भी रहते हैं आम का वो मिक्स है एक हाँ ऐसे देखो हरी बिल्कुल ऐसे देखो ताजा है बिल्कुल झमाझम हम आ रहे क्या था नहीं पहले बना ये मिक्स है देखो आम मिर्च नींबू गाजर सब चीज 50 का आधा किलो 60 का 1 किलो अचार पर भारी छूट मोल भाव 0 50 का आधा किलो 60 का 1 किलो हाँ यही तो स्कीम है हमारा रेट यही रहता है 12 महीने अभी सुबह आए फुल डिब्बे थे अभी खाली यही कर दिए तो आदमी कहेगा 10 रुपए डालो 1 किलो नहीं लोगे नहीं हम नहीं कहते हैं मतलब हाँ वो तो वो है छूट है चाहे आधा किलो ले लो हमें कोई दिक्कत नहीं है 250 ग्राम ले लो 25 रुपए 10 का 100 ग्राम हम भाई हमारे घर में जैसे बताओ जाए तैसे बेचेंगे तो उसके नाम सिलेंडर बाके नाम खाता बाके नाम राशन कार्ड बाके नाम हर दुकान पर लिख दो लक्ष्मी जी सदा साई विष्णु जी चाहे जहाँ जाए बहुत बढ़िया
नमूने की बात मानो, ना मानो तो नहीं खट्टा होगा लेकिन नहीं दिखाओ तो जरा दिखाओ पहले मैं खट्टा हल्का सा चखा दे, ज्यादा खट्टा नहीं होगा। ना, ज़्यादा तो नहीं होगा। ज्यादा दिखाओ हल्का थिक है बोले खट्टा यार इसको खा नहीं मिलता गाजर खाओ जरा, माल नहीं होता ऐसे को थोड़ा, पैसे लेते तो माल भी देते हैं। 50 का आधा किलो, 60 का 1 किलो, 50 का भारी छोड़। इसकी बहुत तगड़ी है। उसको चाहती बारदाना अपना ला, हर चीज बता देते हैं। खट्टा नहीं ज्यादा नहीं खट्टा नहीं, खट्टा नहीं होगा ज्यादा, क्योंकि ये दाल जल्दी जल्दी बनाते हैं ना, जल्दी जल्दी डेली 40 किलो डेली बिक जाता है। अभी जो कमाल कम पड़ जाएगा। शाम तक आ अभी टाइम ही कितना हुआ। अभी सुबह अभी सही से। और क्या, खाली जगह नहीं देखी और ये देखी कितना बचा, एक पैकेट खत्म कर दिया, दूसरा खोल दिया और कहते देते नहीं पन्नी, कहते है ही नहीं। गाजर तो आती है लेकिन आम तो आता नहीं, आम कहाँ लाते हैं? अरे भैया सब काम होता है, अब गेहूं भी तो अभी नहीं पका, कहाँ से आता है, एडवांस रखा रहता है, अच्छा आम है पाल में लगा सब कुछ है। 12 मास बोतल नहीं अब आलू 12 मास मिलते हैं, उगता साल में ठंड में ही है। खरबूजा 12 मास ले लो, तरबूज 12 मास ले लो, सेब 12 मास ले लो, पपीता 12 मास ले लो, कौन सा आइटम जो 12 महीने नहीं बिकता है? हर चीज 12 महीने। ये लड़का बहुत हंसते हैं। क्या हजम होगा उसका नाम ही हजम अगर होगा। पेट खराब हो जाए क्या क्या टेबलेट मिलाना पड़ती है? 2-4 उठा के दे दो। जो चाहे क्या सल्फाज दे दो? नहीं नहीं नहीं। अगर बुखार आता हो तो क्या दोगे? पैरासीटामोल अगर बुखार जाता ना हो तो फिर क्या करोगे? पैरासीटा तो सभी जानते हैं, तो घर भगा देते फिर हैं। इसके आगे क्या लगाओगे? एंटीबायोटिक उसका नाम क्या है? एंटीबायोटिक है मियादी बुखार में क्या चलाते हो? मियादी बुखार बोले तो क्लोरोमास्टिन। ठंड लग के आए बुखार उसमें क्लोरोमास्टिन, हाँ, मियादी जब बनेगा ठंड बिल्कुल लगे, क्लोरोक्विन, वो टेबलेट अलग है। हाथ दुखा लारिया को लगा आती है उसको। लारिया को आते हैं। लेटर में हम मिलाते हैं नाथ प्लास टीजेट, इंट्रोकोइनाल, इम्निजाइम, बी कप्लेक्स, लिब्र 52, वैसक, अगर पेंसिल आती मेट्रोजीन 400 mg। तो डॉक्टरी बीच कर लेते हैं। हाँ हाँ आती है। फिर पट्टी करना है, वो भी काम हम सब काम करके छोड़ दिया। अच्छा और क्या, ऐसे को थोड़ा जानते हैं बाइडन जिन पे किसी सोने पता नहीं चल सके कि जो हमने नाम अब्दुल्ला मोदी जोगी अमित शाह करना, ऐसे को थोड़ा पूछते हैं। सही बात है। लगता और क्या, टाइम नहीं मिलता बात करने में। अब तो वो तराजी में गाड़ी उससे जाओ बुरी गाड़ी चलो अच्छा भाई, थोड़ा टाइम है, करनी जरूरी है, हंसना भी जरूरी है। जरूरी है, काम जरूरी है। ऐसे ऐसे आज आप खड़े हुए बहुत अच्छा लगा। हाँ, ऐसे कस्टमर, ऐसे ग्राहक आदमी मिलते हैं दुनिया में। देखो सब वक्त में गुन्ना आता ही रहा, हाँ घर में जूता मारती हो। आज ये बात सही है आपकी। अरे आंखों में कभी हंसी नहीं चेहरे पे आएगी। इंसान से नफरत, कुत्तों को जलेबी खिलाते हैं। अरे इंसान से करो। सही बात सही बात। फिर अभी फंस गए मेरे मोहल्ले पे, हमको पानी तो भी पिलाएंगे। हाँ यही बात, काम आएंगे। हाँ नहीं, इंसान से नफरत रखता है आदमी। कुत्तों को जलेबी। बिल्कुल ही टाइम पास आदमी नहीं हंसमुख आदमी नहीं बढ़िया है। तभी दिन का काम चल भी जाए। रोड़ा आदमी कैसे काम चला पाएगा? देखा अच्छा नहीं बड़ी तरह हमने पहली बार देखा अंकल जी को। कई बार मिल चुकी है। उधर हमारी मोहल्ले में बेची है। बहुत पुराने हैं। बड़ा तो जाता है, लाखों उतारा जाएगा, काम करो, खाना पानी लाए, अचार पर भारी छूट।